दोस्तों वीडियो में देख सकते हैं 3 हाथी घूम रहा है दोस्तों, एक छोटा सा बच्चा भी है हाथी का। और देख सकते हैं पूरा जंगल। इतना लोग चिल्ला रहा है तो हाथी डर के मारे भाग गया और बिजली भी इतना जो दोस्तों जल्दी निकलना पड़ेगा कितना जोर से। अभी हम डर गए थे तो मोबाइल ऐसे कर दिए थे, अभी हम तुरंत जाएंगे दोस्तों। ठीक तो डर लग रहा है जंगल के बीच में वो भी वीडियो बना रहे हैं और इतना जोर से बिजली कड़क रहे हैं ना। चप्पल पकड़। हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं फिर से एक नई ब्लॉग वीडियो में। तो दोस्तों अभी हम घर में हैं और अभी घर से हम लोग जंगल तरफ जाएंगे दोस्तों। और जंगल में एक बढ़िया सा लोकेशन देख करके दोस्तों अपना कैंप को लगाएंगे और 24 घंटा रहने वाले हैं। तो अभी हम जाने वाले हैं दोस्तों, बस वीडियो में बने रहिएगा। अभी हम घर से निकलने वाले हैं। तो रुको, एक मानिस का फ़ोन आ रहा है दोस्तों, रिसीव करते हैं। क्या बोल रहे हैं? हाँ मनीष बोलो। ये तो घर में है। क्या हुआ? हाँ अभी वीडियो बनाने जा रहे हैं। क्या हाथी सब? कहाँ? हम लोग वीडियो बनाने जाते हैं, उधर हाथी आया है। अरे भैया अभी हम बैग में उठा के अभी हम वीडियो बनाने ही जा रहे थे। हाथी सब आया है? अरे भैया तो अभी हम निकलने वाले थे अभी ही। तो आज तो ऐसे में तो तुम नहीं जाने सकेगे ना। अरे भैया तो तुम सुनो ना, वैसे भी हम वीडियो बना रहे थे और कोई देखने जा रहा है कि नहीं उधर? जाएंगे ना क्या हम दोनों? वही तो तुम गाड़ी लेके आओ है ना। जैसे भी हम वीडियो बनाने के लिए शुरू ही कर दिए हैं। तो बनाएंगे वीडियो। अच्छा तुम आओ, आज कैंपिंग नहीं करेंगे, आज दिखाएंगे थोड़ा। हाथी सब को होने से भी देखने के लिए थोड़ा मिलेगा मौका। अच्छा ठीक, तुम तुरंत आओ है ना। ठीक है ठीक है। तो यार ठीक हुआ कॉल करके बता दिया मनीष। अभी हम घर से निकलने ही वाले थे और मनीष कॉल करके बता दिया कि हम लोग जिधर हम लोग कैंपिंग करने जा रहे थे उधर हाथी सब आया हुआ है। पहले एक बार गए हुए थे तो अभी भी उधर ही जाएंगे बोल के, तो हाथी सब आया हुआ है। तो चलिए ब्लॉग को कंटिन्यू करते हैं, लेकिन इस बार कैंप नहीं लगाएंगे, ब्लॉग के माध्यम से ही आपको दिखाने वाले हैं। तो चलिए हम लोग मनीष का वेट करते हैं, जल्दी से आएगा। तो चलिए दोस्तों, मनीष आ गया है, रोड में निकलने के लिए बोल रहा था। तो चलिए वो दे आया हुआ है, रोड में है, बाइक से आया हुआ है। तो चलिए अभी हम लोग हाथी देखने जाते हैं। वो दे मनीष। कौन बोल रहा था हाथी आया हुआ बोल के? उधर गए थे तो उधर बोल रहा था हाथी सब आया। तो चलो जाते हैं दोस्तों और आपको भी दिखाएंगे। तो चलिए जाते हैं, जल्दी से जल्दी पहुंच के हम लोग जंगल में आपको दिखाएंगे। कर रहे हैं ना। तो चलिए दोस्तों अभी हम लोग पहुंच गए हैं, तो अभी हम लोग जाएंगे आगे तरफ। तो चलिए दोस्तों अभी हम लोग आ गए हैं जंगल में और बहुत सारे लोग आए हुए हैं, देख सकते हैं उधर भी, उधर देख सकते हैं और इधर को भी खड़ा हुआ है दोस्तों, देखें हर तरफ। और आगे तरफ दोस्तों हाथी सब आपको दिखाते हैं, चलिए आपको दिखाएंगे दोस्तों। अभी हाथी सब भी हरला कर रहे हैं कितना ज्यादा। दोस्तों वीडियो में देख सकते हैं 3 हाथी घूम रहा है दोस्तों, एक छोटा सा बच्चा भी है हाथी का। और देख सकते हैं पूरे जंगल में घूम रहा था और बहुत बड़ा बड़ा दोस्तों हाथी सब आया हुआ था।
देख सकते हैं कितना सुंदर दिख रहा है हाथी सब। हम जूम करके वीडियो कर रहे थे दोस्तों, क्योंकि सामने कोई भी आदमी नहीं जा रहा था। देख सकते हैं वीडियो में। तो हाथी मेरा साथी में तीन नहीं जेबे, हाथी मेरा साथी। हाथी को देखने के लिए कहाँ कहाँ दोस्तों चलना पड़ रहा है। देख सकते हैं पूरा घास की तरफ से, पूरा खेत तरफ से पानी बहुत ज़्यादा है और बारिश भी आने वाला है कि दोस्तों देख सकते हैं उधर सब लोग भगा रहे हैं। तो इतना जोर से बिजली कड़क रहा है ना, डर लग रहा है और बहुत मतलब रोड से बहुत दूर तक हम आ गए हैं। तो चलिए दोस्तों अभी हमको चलना पड़ेगा और इधर का हम रास्ता भी नहीं जानते, देख सकते हैं इधर और उधर रोड उधर है। तो अभी हम जाएंगे दोस्तों। चलिए, बहुत लोग हाथी को देखने के लिए आया था, लेकिन आदमी सब इतना चिल्ला रहा है ना, हाथी भाग गया उधर, पत्थर फेंक रहा है, बारूद फोड़ने लग रहा है, हाथी के ऊपर पत्थर फेंक रहा है, क्या क्या सब नहीं कर रहा है। तो चलिए अभी हम जानते भी नहीं है किधर से रास्ता है इधर का, जिधर से होने से भी हम जा रहे हैं और चलिए रोड तक पहुंचते हैं। मनीष मेरा इंतजार कर रहा है, बार बार कॉल कर रहा है दोस्तों। आज ठीक हुआ हम कैंपिंग करने आएंगे बोल के इधर ही, लेकिन पता चला कि हाथी आया हुआ है बोल के, नहीं तो ठीक हुआ, नहीं तो हम अकेले आते हैं दोस्तों। और इस प्रकार से हाथी सामने में दिख जाता तो थोड़ा डर लगता, बहुत ज़्यादा डर लगता। तो इसलिए मनीष कॉल करके मेरे को बता दिया कि हाथी आया हुआ है बोल के। तो हम आज कैंपिंग वीडियो बनाने के लिए इधर नहीं आए। तो चलिए दोस्तों अभी हम जाएंगे मनीष के यहाँ और आपको भी दिखाना है। दोस्तों डर लग रहा है जंगल के बीच में, वो भी वीडियो बना रहे हैं और इतना जोर से बिजली कड़क रहा है ना, इतना लोग चिल्ला रहे हैं। तो हाथी डर के मारे भाग गया और बिजली भी इतना जोर। दोस्तों जल्दी निकलना पड़ेगा कितना जोर से। अभी हम डर गए थे तो मोबाइल ऐसे कर दिए थे, अभी हम तुरंत जाएंगे दोस्तों। ठीक है, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय दोस्तों। चप्पल पकड़। दोस्तों बारिश कर रहा है तो हम लोग घर में रुक गए थे और देख सकते हैं बहुत ज़्यादा भीड़ लगा हुआ था। तो चलिए अभी हम लोग घर तरफ जाएंगे। इस ब्लॉग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।